ग्लिंटस डीएक्स कफ सिरप ये दो मेडिसिन का कॉम्बिनेशन कफ सिरप है, जिसमें सबसे पहला डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड और दूसरा क्लोरफेनेरामाइन बेलेट होता है। इस सिरप का उपयोग ड्राई कफ यानी सूखी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। इसके साथ हमें यह कफ सिरप एलर्जिक सिम्टम जैसे वाटरी आइज, स्नीजिंग, रनी नोज और थ्रोट इरिटेशन जैसे सर्दी के लक्षणों से भी राहत दिलाता है। और इस सिरप के कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट है, जैसे इसे लेने के बाद हमें नींद आती है यानी स्लीपीनेस जैसा लगता है। इसीलिए इस सिरप को पीने के बाद हमें ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए।